बंदर बताओ, दुनिया में कितने देश हैं? हैं? दुनिया में सिर्फ हमारा प्यारा भारत ही एक देश है। अच्छा फिर ये बताओ, चीन, अमेरिका, दुबई, फिर ये सब क्या है? ये सब विदेश हैं। देश तो सिर्फ अपना भारत है। ये सब विदेश हैं, देश तो सिर्फ अपना भारत है। बात तो सही है।